नमस्कार दोस्तों। गाम्बिया में कफ सिरप से 66 बच्चों की मौत के बाद हरियाणा और हिमाचल में हड़कंप मचा हुआ है। शक के घेरे में आया कफ सिरप सप्लाई करने वाली कंपनी का एक प्लांट हरियाणा के सोनीपत में व हिमाचल के बद्दी में भी है। WHO ने सिरप को लेकर अलर्ट जारी किया है, जिसके बाद केंद्र और राज्य की स्वास्थ्य टीमों ने सोनीपत में रेड की, जहां से कफ सिरप की सैंपलिंग की गई। बद्दी प्लांट सिरप बनाने की जांच की गई। हरियाणा के सेहत मंत्री नील विज ने इसकी पुष्टि करते हुए कहा कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय और हरियाणा खाद्य एवं औषधि शासन के तहत ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया की टीम ने दवा कंपनी के सिरप से 5 सैंपल लिए हैं। उन्हें कोलकाता में केंद्रीय औषधि प्रयोगशाला में जांच के लिए भेजा गया है। छापे के दौरान मिले कंपनी के दस्तावेजों की जांच की जा रही है। हरियाणा के एक वरिष्ठ सेहत अधिकारी ने बताया कि मामले की जांच पिछले शनिवार से चल रही है। कंपनी की छोटे पैमाने की इकाई है और संयुक्त निरीक्षण के दौरान मानक संचालन प्रक्रिया के अनुसार अभी आवश्यक नमूने और दस्तावेज एकत्रित किए हुए हैं। अधिकारी ने बताया कि उत्पाद और विक्रेताओं की सूची कंपनी की रिपोर्ट सहित दस्तावेजों की जाँच की जा रही है। जाँच अभी प्रारंभिक चरण में है। हरियाणा ड्रग कंट्रोलर मनमोहन तनेजा ने बताया कि कॉन्ग्रेसिव कंपनी की यूनिट में छापा मारा गया है। कुछ सैंपल भी लिए गए हैं, जिनकी जांच के लिए भेजा गया है। कंपनी जो सिरप तैयार किया जा रहा था उसे बनाने से रोक लगा दिया गया है। सैंपल की रिपोर्ट आने तक तैयार सिरप को सील किया गया है, जिसकी जाँच की जा रही है। WHO की अलर्ट के बाद हिमाचल भी अलर्ट पर है, इसलिए ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया के निर्देश मिल चुके हैं। हिमाचल के ड्रग डिपार्टमेंट ने सभी ड्रग इंस्पेक्टरों को कफ सिरप के इन चारों प्रोडक्ट पर खास नजर रखने के निर्देश दिए हैं और कहीं पर भी ये प्रोडक्ट मिलते हैं तो तुरंत करने को कहा है। ड्रग कंट्रोलर के निर्देशों को ड्रग विभाग बद्दी की एक टीम ने बद्दी स्थित कंपनी का निरीक्षण कर दिया है। मध्य प्रदेश के राज्य दवा नियंत्रण निमित मारफा ने बताया कि DCGI के निर्देश अलर्ट जारी किया गया है। उन्होंने बताया कि जिस कंपनी का प्रोडक्ट बताए जा रहे हैं उसकी एक यूनिट बद्दी में चल रही है, जिसके निरीक्षण के निर्देश भी जारी कर दिए गए। उन्होंने बताया कि उस कंपनी की गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रोटेक्शन कंडीशन की जाँच की जा रही है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बुधवार को भारत की फार्मास्यूटिकल कंपनी के बनाए 4 कप सिरप को लेकर अलर्ट जारी किया है। WHO ने कहा कि ये प्रोडक्ट मानकों पर खरे नहीं है, ये सुरक्षित नहीं है, खास तौर से ये बच्चों में इनके इस्तेमाल से गंभीर समस्याएं या फिर मौत का खतरा है। WHO ने कहा गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत गुर्दे की हालत खराब हो जाने की वजह से हुई है। बहुत मुमकिन है कि इन सिरप के इस्तेमाल के चलते बच्चों की मौत हुई हो। ये प्रोडक्ट अभी सिर्फ गाम्बिया में पाए गए हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बुधवार को भारत की फार्मास्यूटिकल कंपनी की बनाए 4 सिरप को अलर्ट जारी किया था। WHO ने कहा कि ये प्रोडक्ट मानकों पर खरे नहीं है, ये सुरक्षित नहीं है, खासतौर पर बच्चों के इनके इस्तेमाल की गंभीर समस्या या फिर मौत का खतरा है।